इस लोहे को काटना, ये ले देखो कट गया। अगर दम है तो भैंसे की हड्डी काट के दिखा। अबे रहने दे, तू क्या काटेगा, मैं ही काट देता हूँ। ये ले कट गया। अरे बाप रे, नहीं कटा। अबे सूखे हुए सुखंडी इस वाले चाकू से काट, फिर कटेगा। अरे अंडी बंडी चंडी काट गया। अरे यार फिर से नहीं कटा ये। अरे बेटा रहने दे, तू कुपोषण का शिकार हो गया, तू नहीं काट पाएगा। बेटा ये देख, तू अंडी बंडी झोला झंडी कट जा। ये देख कट गया। अरे जाने मन जरा इस चाकू को पकड़ना और इस बोतल को काट दो। अंडी बंडी झंडी कट जा। अबे कट गया। अरे मेरी जानम जरा अपने सुंदर हाथों से इस लाल कपड़े को भी काट दो। अंडी बंडी झंडी कट जा। अरे नहीं कटा। अरे जाने मन उस वाले चाकू से नहीं, इस वाले चाकू से काटो। अरे वाह कट गया। देखो चैनल को सब्सक्राइब कर दो।